गाइस आज मैंने फ्लिपकार्ट से ये 45 रुपीज़ का प्रोडक्ट मंगवाया है। तो देखिए गाइस ये कैसा है। तो मैंने ये शॉप्सी से मंगवाया है। तो अब इसको अनबॉक्स करते हैं। 45 रुपीज़। तो 45 रुपीज़ में क्या ही मिलता है। तो लेट्स सी। तो मुझे ये बॉक्स आया। सो वाओ, इट्स सो प्रिटी। OMG, it's very beautiful.